तो दोस्तों बुलेट आई है, इसका आवाज सुनो दोस्तों, कैसा आवाज है? मैं आपको बताऊं दोस्तों, भाई तेरा बैनर पे सावर से दर पर से तो कला ये गाड़ी में टाइगर गाने में स्लैंग दे रहा तो से डालूंगा नहीं, दिमाग का इस्तेमाल करूंगा और इसका आवाज बदलूंगा। आवाज सुनो दोस्तों, कौन आ तू मेरा बच्चा भाई तेरा जब ने शूटर लोग ने गाड़ी नहीं भाई लोग की गाड़ी है अपने से गाड़ी तो स्नूज है बेगम सामने से एकदम आराम से कुछ डाले बिना आवाज बंद करूंगा, बैठने वाला दिमाग का इस्तेमाल करके और ऊपर से भाई तेरा बारी है कालीन बिछा दी है जमीन पे पड़ते नहीं शूज आ क्योंकि लाइफ है मराठी बोलते हैं, लेकिन अपना धीरे धीरे आवाज देंगे दोस्तों, बेहतरीन वाला एकदम धीरे धीरे। तो यही चैनल को दोस्तों प्लीज फॉलो कर लो, अपने दोस्त यार मुझे बताओ कि अगर अपने नए नए नुस्खे बताते हैं, कोई ट्रांसपेरेंसी बताते हैं अपने दोस्त यार, चैनल को भी ये फॉलो